नवरात्रि के पहले दिन क्षेत्र के मंदिरों में विधि विधान से हुई मां भगवती की पूजा अर्चना। क्षेत्र के सुख शांति और समृद्धि की हुई कामना। धारचूला तहसील के विभिन्न स्थानों पर आज नवरात्रि के पहले दिन माता शैलपुत्री की विधि विधान से पूजा अर्चना की गई। पांगला, जयकोट, सोबला, उमचिया, गरगुआ, खेत, खेला, श्याकुरी, रांथी, जुम्मा, धारचूला देहात, कालिका, बलवाकोट, जोलजीबी, दारमा, ब्यास, चौदास वैली सहित धारचूला नगर के हनुमान मंदिर में पंडित दिनेश जोशी के द्वारा माता भगवती की विधि विधान से पूजा अर्चना की गई। श्रद्धालुओं ने क्षेत्र की सुख शांति और समृद्धि की कामना की। इस दौरान बड़ी संख्या में भक्तगणों के द्वारा मंदिरों में भजन कीर्तन का भी आयोजन किया गया। अधिशासी अभियंता ने क्षेत्र के जल स्रोतों का किया औचक निरीक्षण। अधिकारियों को दिए जरूरी निर्देश। जल संस्थान के अधिशासी अभियंता अवधेश सिंह ने मुंशियारी क्षेत्र के जल स्रोतों का औचक निरीक्षण किया। अधिशासी अभियंता के द्वारा भूम का पानी, बलनाती, भालू खुल्टा स्रोतों का निरीक्षण कर पेयजल समस्या से क्षेत्रवासियों को शीघ्र राहत देने के लिए अधिकारियों को जरूरी निर्देश दिए गए। उन्होंने विभागीय अधिकारियों के साथ बैठक कर क्षेत्रों के अन्य स्थानों में हो रहे पेयजल संबंधित परेशानियों की जानकारी लेते हुए जनता को शीघ्र राहत देने के निर्देश भी दिए। संघ के स्वयंसेवकों ने धारचूला नगर में किया पथ संचलन। नववर्ष की दी क्षेत्रवासियों को शुभकामनाएं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवकों ने नगर धारचूला के कार्यवाह कमल मेहरा के नेतृत्व में नगर के विभिन्न स्थानों में पथ संचलन किया। स्थानीय मातृशक्ति के द्वारा पुष्प वर्षा की गई। विवेकानंद विद्या मंदिर धारचूला में कार्यकर्ताओं का एकत्रीकरण हुआ। आदि सरसंघचालक प्रणाम के बाद जिला बौद्धिक प्रमुख मोहन चंद्र जोशी ने भारतीय नव सत्संवर के विषय में विस्तार से जानकारी देते हुए नव सत्संवर का महत्व बताया। उन्होंने संघ के संस्थापक डॉक्टर हेडगेवार के विषय में जानकारी देते हुए राष्ट्र निर्माण के पुनीत कार्य में स्वयं सेवकों से जुटने का आह्वान किया। कार्यक्रम की अध्यक्षता सूबेदार मेजर धन सिंह धामी ने की। नगर व्यवस्था प्रमुख मोहन बहादुर के द्वारा स्वयं सेवकों को जलपान कराया गया। इस दौरान नगर संघ चालक लक्ष्मण कठायत, नगर मंडल कार्यवाह उदय धामी, जितेंद्र कुमार, जिला सेवा प्रमुख भोजराज उप्रेती, मंडल कार्यवाह हरीश धामी, महेंद्र बुद्याल, कृष्ण गर्ब्याल, पूर्व पालिका अध्यक्ष अशोक नबियाल, लक्ष्मण कौशल, महेश गर्ब्याल, देवीदत्त उपाध्याय, सागर बिष्ट सहित दर्जनों स्वयंसेवक मौजूद रहे। नाभी मिलनघर में 2 दिवसीय रिस्पॉन्सिबल पर्यटन प्रशिक्षण का हुआ समापन। नाभी मिलनघर धारचूला में फाइंडिंग शिवा, कम्युनिटी विलेज नाभी, टेम्पल टूर ऑनलाइन, आदि कैलाश, शिवाय हॉलीडेज, शुभ यात्रा, विजिट कैलाश तीर्थ यात्रा के सौजन्य से 2 दिवसीय रिस्पॉन्सिबल पर्यटन प्रशिक्षण समारोह का समापन हो गया, जिसमें सीमांत में पर्यटन क्षेत्र में विभिन्न कार्यों को करने के लिए विभिन्न जानकारियां दी गई। ये आज जो है हमारे इस तारसा क्षेत्र में जो आदि कैलाश ओमपुरंज की यात्रा है, तो हमारी संस्कृति, हमारा जो उद्देश्य है आज जो फाइंडिंग शिवा कम्युनिटी विलेज नाभी के माध्यम से जो हम 2 दिवस रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म का आयोजन करा रहे हैं। हम चाहते हैं कि हमारे क्षेत्र में जो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए और हमारे यहाँ क्षेत्र के लोगों को तो पर्यटन से स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए हमने एक उद्देश्य पहल की। और रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म में हम ये चाहते हैं कि अपने जितने भी अतिथिगण आते हैं उनका मतलब अतिथि सत्कार अपनी संस्कृति के तहत करते रहे और उसके साथों साथ यहाँ के क्षेत्र के पर्यावरण को भी हम संरक्षण देना हमारा जिम्मेदारी है। आज जो है कि इस प्रशिक्षण में हमारे बीच में ललित सौरकर जी और हमारे राम सिंह जी और ऐसे ही हमारे तमाम जो किरण चंद जी हैं जो टूरिस्ट फैसिलिटी जो आपने उनके माध्यम से यहाँ पर लोगों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है, जिससे निश्चित ही तौर पे हम विश्वास करते हैं कि आने वाले समय में क्षेत्र में पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा और सबको रोजगार मिलती हो। यही हमारा उद्देश्य है और बाकी आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वन रैंक वन पेंशन की विसंगतियों को दूर करने की मांग को लेकर पूर्व सैनिकों ने एसडीएम के माध्यम से पीएम को भेजा ज्ञापन। भूतपूर्व सैनिक संगठन के पूर्व सचिव चंचल सिंह एरी ने धारचूला मुख्यालय में उप जिलाधिकारी दिवेश सासनी के माध्यम से प्रधानमंत्री व रक्षा मंत्री को संबोधित ज्ञापन भेजकर वन रैंक वन पेंशन में सरकार द्वारा जारी किए गए शासनादेश के बाद विसंगतियों को दूर करने की मांग की गई। मैं चंचल सिंह एरी, सचिव भूतपूर्व सैनिक संगठन बलवाकोट, आज उप जिलाधिकारी को ओआरओपी से संबंधित एक ज्ञापन सौंपने के लिए उपस्थित हुआ हूँ।
जिसमें हमारा पूर्व सैनिक संगठन संपूर्ण लोग बलवाकोट में मीटिंग हुई थी, जिसके आधार पर यह निर्णय लिया गया कि उप जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से माननीय प्रधानमंत्री भारत सरकार और माननीय रक्षा मंत्री भारत सरकार को ये ज्ञापन उप जिलाधिकारी धारचूला के माध्यम से भेजा जाए। इसमें आप लोगों की क्या मांगे हैं प्रमुख? इसमें हमारी ये मांगे हैं कि जो OROP अफसर जेसीओ अफसरों को उन्होंने 2.81 से गुणा करके अफसरों को दिया गया, जबकि हमारे जेसीओ एवं वार को 2.57 से OROP दिया जा रहा है। और OROP में ये था कि अफसरों ने अपने लिए 15,500 रुपये, अपने लिए NMS के लिए 10,800 और ऑर्डिनरी कैप्टन तक 5,200 रुपया दिया गया है। इस मांग को हमारी ये मांग है कि सारी जितने अफसर जेसीओ और वार का एक ही OROP दिया जाए और MSP का भी सही निर्धारण करके सही निर्धारण किया जाए। दुर्भाग्यपूर्ण घटना हुई है जिसमें मदकोट निवासी एक व्यक्ति है जो कि एक शाम में पुलिस और फॉरेस्ट के पास सूचना आई थी और उस सूचना के आधार पर पुलिस और फॉरेस्ट की टीम वहाँ मौके पे पहुँचती है। तो वहाँ कुछ लोगों के द्वारा 2 लोगों को रोका गया हुआ था जो कि संभवतः वहाँ से लकड़ी की तस्करी का कार्य कर रहे थे। इनसे जब जिस गाड़ी में लकड़ी थी उस गाड़ी की चाबी की मांग की गई तो उसमें से एक व्यक्ति जो है वहाँ मौके से फरार होने का प्रयास किया और ये व्यक्ति जो है सड़क के नीचे रात्रि में जो है एक गहरी खाई में वहाँ पे गिर गया, जिस कारण दुर्भाग्यवश मृत्यु हो जाती है। इसको CHC सेंटर लाया गया और अभी इसमें पंचायतनामा और पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा रही है। साथ ही साथ मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जो भी इसमें कार्रवाई है वो बिल्कुल नियमानुसार की जाएगी और जांच इसमें की जा रही है और जो भी न्यायपूर्वक इसमें कार्रवाई होनी है वो इसमें अमल में लाई जाएगी।